रमजान का महीना और छोटू की आंख सिर्फ खाने पर खुलती है। बेटा रोजा रखना है तो सब्र भी करना पड़ेगा। जी पापा, मैं स्ट्रॉन्ग हूँ। रोजा स्ट्रॉन्ग था लेकिन फ्रिज उससे भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग निकला। अरे छोटू, रोजा में फ्रिज चेक करना अलाउड नहीं होता। पूरा दिन फ्रिज को याद करता रहा, अब इफ्तार का हीरो बन गया। अगर वीडियो फनी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।